कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, उठो नौजवानों, फिर से इनकलाब आया है। अगर आज बैठ के रह गए तो फिर तुम्हारी आने वाली पीढ़ी बैठी ही मिलेगी तुमको। अगर आज तुम बैठ के रहे, अगर आज तुमने सामना नहीं किया, अगर आज तुमने अपने बातों को नहीं रखा, तो आने वाली पीढ़ी गुलाम होगी। इसलिए आज फिर से इनकलाब आया है, उठो नौजवानों, सामना करो, अपने पक्ष में नीतियां बनाओ, सरकार को मजबूर करो, और नहीं तो ठीक है, अगली सरकार तुम खुद बनाओ। क्योंकि दुनिया की तारीख गवाह है, जब जब लोहा और लहू में युद्ध हुआ है, जब जब लोहा और लहू में युद्ध हुआ है, जीत हमेशा लोहा की होती है, लहू की हार होती है। हम जितने लोग बैठे हैं, हम लहू हैं, लोहा कंपनी के वालों के पास, उनका गुंडा लोग के पास। तो जीतेंगे कैसे? लोहा उठाना होगा। अरे लोहा उठाने का मतलब बंदूक धरना ही नहीं होता है, बंदूक गैर कानूनी है, असंवैधानिक है। इस सिराज भाई का जो मतडंडा है भी लोहा का है, उठा के बाजार दीजिए। किसको? जनरल डायर को। लोहा हंसुआ भी लोहा का होता है, साबल भी लोहा का होता है। हम लोहा धरने की बात कर रहे हैं, बंदूक नहीं। और क्या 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 मरता क्या नहीं करता? हमने किसी का क्या बिगाड़ा है? हमने किसी का एक बित्ता जमीन लिया है? यूपी में, बिहार में, बंगाल में, उड़ीसा में कहीं एक बित्ता जमीन लिया है? कह दीजिए कोई हमारा वहां जाके एगो रंगदार पैदा हुआ, एगो माफिया, एगो डॉन बना है। चलिए गिनती लेके दिखाते हैं, यहाँ कितना माफिया, कितना डॉन, सब बाहर रहा है। इसलिए आज यही आग्रह करने आए हैं कि आज प्रत्येक नौजवान को, प्रत्येक लोगों को इस आंदोलन में भागीदारी देनी होगी। और अब तो सवाल करना होगा, अब तो सवाल भी करना होगा, और अब बवाल भी करना होगा कि राज्य हमारा है, इस राज्य को हमने सींचा है, इस राज्य पर अधिकार हमारा है, जल जमीन जंगल की रक्षा हमने की है, इस राज्य को बनाया हमने है, इस राज्य को बनाने के लिए हमने बलिदान दिया है। एक नहीं, हजारों हजार बलिदान दिया है, हजारों हजार किलोमीटर तक रक्त बहा है, तब हमने ये राज्य लिया है। इसलिए इस राज्य के नवनिर्माण की आधारशिला को रखना हम सभी का कर्तव्य बनता है। तोहनी से निवेदन रहता है कि लड़ाई में अगुवाई अब तोहनी के करे है, तो ई खातिर तोहनी के करे तो ना दीदी साहब कि मर्दाना सब अगर कहीं जीतो तो बड़ा बाबू का तो केस कर दो, और तोहनी यदि जीवे ना तो अगर केस उखाड़ के कोनुआ में फेंक देवे। सह खातिर कहा अब लड़ाई तोहनी के करे है तो। और आखिर ये महिला समूह, इ नारी सशक्तिकरण की खातिर, खाली ढीला कूटे खातिर की? तो तोहनियों कुछ कर भाग की नहीं। अब तोहनी की बचवे है, तो ये जमीन, ये जगह, ये नौकरी, खादान, इस सब के जिम्मा अब तोहनी के लिए है। तो कहा कि तोहनी के क्यों किन नहीं सकल हो, मरद बेटा के की हो, बिहान आइलो आंदोलन कर लो, सांझे कह लो हाँ बगल में खोपचे में पिए लो, खिए लो, खत्म हो गए। और साथ ही साथ तोहनी के अपन शक्ति के भी समझे, तो तोहनी ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली प्राणी लगे। इस ब्रह्मांड में तोर से शक्तिशाली क्यों ना हो? अभी केकरो शरीरवा अगर रेत के काटबे ना, जितना ओकरा दर्द ना रहता है, ओकर से कई गुना दर्द एक स्त्री के माँ बने के समय भेवा। तो ब्रह्मांड में तौर से ज्यादा दर्द भी क्यों नहीं सही सकल हो? एक बार तोनी दर्द सहले अपने बच्चा के जन्म दिया खातिर, अब दर्द के सामना करे तो ओहे बच्चा के अधिकार खातिर ना। बच्चा के जन्म दिल बाद ड्यूटी खत्म भय गए कि ओकरा पढ़े भी लिखे में कि नहीं? ओकरा कम से कम जब तक जगह में तो तब तक ना ओकरा देखना हो, ड्यूटी खत्म कि हमारे बच्चा जन्म भय गलो, ड्यूटी खत्म। ओकरा पढ़ाना हो तो पढ़े भी कैसे? यहाँ प्राइवेट स्कूल के फी हो नर्सरी के 3000, अब बताओ इतना में कितना जान 3000 के फी दिए पर। और सरकारी स्कूल की कहानी जानबे करे हैं, पहले किधर जा हलो स्लेट लेके, अब जा रहे हो प्लेट लेके, जानिए रहल है। तो पढ़े भी की ओकरा सिस्टम न को लड़े है तो
नौकरी मांगे जी तो नियोजन नीति ना हो लड़े है तो अभी ड्यूटी खत्म ना भेलो, अभी ड्यूटी स्टार्ट भेलो और तोहनी के आज अगुवाई करे। कहे कि तोहनी अगर अगुवाई करबे तो अच्छा वीआईपी आदमी पीछू घसक जेतो और तोहनी के केव आसानी से कीन नहीं सकलो। पहला बात हम बार बार कहो, तोहनी के केव भुलाए भी नहीं सकलो कि इटा दबो इटा दबो इटा दबो। तोहनी के भूलवे ना पारतो क्यों, तोहिन मन के क्यों भूलवे ना पारतो। यदि तोहनी के हमार बात में यकीन नहीं हो तो अभी तोहनी रामगढ़ के बाजार कोई जे नया भौजी आयल हो ओकरा ले जाओ एगो बढ़िया साड़ी के दुकान और भौजी के कहीं भौजी एगो साड़ी किन ले। 17 गो दुकान, 17 गो डिजाइन, 17 गो रंग, 17 घंटा बर्बाद करे बाद एगो किन दो और आयल बात कहतो ये भी पसंद नहीं है, ये भी पसंद नहीं है। तो हमार उदाहरण दिए मतलब है कि भैया आप तोहनी के मैंने दीदी सब तोहनी के आगू आवे तो ये तो भला हो कि जे स्कूटिया सभी जे तू चकवन देखा है एकर लाइसेंस सारा सब के नाम से हो। जन्मदिन तोहनी के नाम से लाइसेंस है तो बताओ बवाल भाई। तो जय गो साड़ी तय गो हेलमेट किने है तो मैचिंग करे है तो ना, मैचिंग करे है तो सैटा लगो स्त्री एगो स्त्री की इच्छा लगे इतना बड़ा हो कि ओकरा के झुकाए नहीं सकल, ओकरा के डिगाए नहीं सकल। सही बात है ना। जय गो साड़ी तय गो हेलमेट और नहीं तो की भेतो भौजी खुद जाके बड़ा बाबू के सामने खड़ा कर देते तो सर आइए चालान काट लीजिए। गाड़ी स्कूटी जो आया है ये मेरे बाप के पैसा से आया है, चालान ससुर जी के नाम से काट लीजिए। तो हमार मने कुल मिलाए के कहते हो कि तोहनी का अगुवाई करे तो तोहनी को आज थोड़ा सा मने जानकारी रखे, तोहनी को अपन घर परिवार के काम के सलटाए के थोड़ा सा आंदोलन के बारे जाने हैं। तोहनी के भी अपन आधी आबादी है के एहसास कराना है और साथ ही साथ निवेदन रहता है जितना भी नौजवान सब है, क्योंकि जे जे हमार से उम्र में बड़ा हतुन ओखनी हमार बात शायद नहीं मानब थोन, लेकिन नौजवान सब से हटे निवेदन तो कि दरुआ नहीं पिया वो ज्यादा ले लो, जितना बात करो ज्यादा ले लो। ये खातिर हम बतवा कह लियो कि पूरा साल भर में झारखंड के लगभग 18 गो जिला लगभग 125 ब्लॉक में हमने सभा कर लिए। गांव की तो गिनती मत कर। पहला कारण हमने दुख के, पहला कारण जो हमने कपार में दुख हो इटा दरुआ हलो, हर जगह हटे कारण हलो। तो सही खातिर हम पहला निवेदन करबो दरुआ नहीं पी। देख एक तो दरुआ से भविष्य खराब है, वो जन पैसा से बच्चा के पढ़े तली वो पैसा दरुआ पी जाए, पिए है तो ठीक हो, साथ में बीमारी भी तो लेके आवे हैं। लीवर फेल हो जाए, सिराज तक कितना खर्चा है लीवर का इलाज का? 10 लाख। 10 टका नको खोड़िया में हमने खा 10 लाख की बीमारी लेके आवे। और अमिताभ बच्चन तो नहीं लगी, भारत में सुना है ओकरे एगो लीवर चेंज भेल अभी बांधर के लगाई के। अमिताभ बच्चन ही कि यहाँ जे हैं ले दादा जोहार बैस जो प्रणाम प्रणाम। कितना सुंदर काया हो दादा, एकदम रंग भी गोरा हो और पी के करिया भई रहा है। दांत गिला धाव तनी अच्छा देखे तो चमक तो देखो स्टार ने देखे में देखिए आँखिया एगो खुल हो एगो नहीं खुल हो और खुलबो करो तो लाल देखा हो। ऐसा ना कर दादा, विनती हो प्रार्थना हो ऐसा ना कर। गमछा दे रखो जात करी।